नमस्ते मॉम्स। जब बेबी को कॉफ हो जाता है तो हर मॉम टेंशन में आ जाती है। आज मैं आप सबके साथ मेरी कुछ टिप्स है जो मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। बहुत ही सिंपल सा है, आप लोग भी इसको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। जिसमें सबसे पहला है अजवाइन की पोटली। तो हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले अजवाइन को बिल्कुल ड्राई रोस्ट कर लेंगे अच्छे से। जब वो थोड़ा ड्राई रोस्ट हो जाए तो एक कॉटन के क्लॉथ में हम लोग उसको रख लेंगे। इसका एक पोटली बना लेंगे। इसको हम लोग क्या करेंगे, बेबी के चेस्ट में, पाँव पे और उसके बैक में जब भी हल्का हल्का गर्म रहे ना, आप उससे उसको सेक दे सकते हैं। और इसका आप दूसरा उपयोग ये कर सकते हैं कि जब बेबी सो रहा हो आप उसके पास इसको रख दीजिए। इससे उसको जब सांस लेगा तो इसकी खुशबू उसमें जाएगी और ये बहुत ही ज़्यादा रिलीफ बच्चों को देता है। चलिए दूसरा बताती हूँ, वो है गार्लिक ऑयल। अगर आप सरसों का तेल इस्तेमाल करते तो आप सरसों ले लें, अगर नहीं तो आप नारियल के तेल में भी इसको आराम से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे और कुछ गार्लिक को क्या करें, हल्का सा कूट लें और उसको उस तेल में डाल के इसको अच्छे से आप लोग भून लें। भूनने के बाद क्या करेंगे, इस तेल को हम लोग अच्छे से छान लेंगे। मैंने थोड़ी सी क्वांटिटी में बनाया है, आप चाहे तो इसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना के भी रख सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव चीज़ है और बहुत सालों से चलती आ रही है। इस ऑयल का भी हम लोग बहुत अच्छे से यूज़ करेंगे। इस ऑयल को हम लोग सिर्फ कॉफ में ही नहीं, जब बच्चे को सर्दी हो उसमें भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। इसी से हम लोग बेबी का मसाज करेंगे। तो बेबी के चेस्ट में, पाँव के निचले हिस्से में, बैक में इसे बहुत अच्छे से मसाज करें। ये बेस्ट रेमेडी है, आपके बेबी का कॉफ हो या फिर सर्दी हो, जो भी है सब में बहुत अच्छा काम करता है ये देखिए, ऐसे आप लोग मसाज कीजिए, बेबी को बहुत रिलीफ मिलेगा। जितने भी टिप्स मैं आपको बता रही हूँ ये सारे माइल्ड कफ के लिए हैं, उसके लिए यूज़फुल हैं। अगर बेबी को कफ के साथ साथ हाई फीवर हो और या कोई और सिम्टम्स दिख रहा हो तो प्लीज़ आप लोग तुरंत जाके डॉक्टर से कंसल्ट करें, डॉक्टर से बात करें। इसके बाद के टिप्स भी और भी ज़्यादा हेल्पफुल है, आप लोग वीडियो में बने रहें। चलिए तो अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट टिप्स की। इसमें ये है, इस टाइम बेबी को हाइड्रेट रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आप प्लीज़ ठंडा पानी को अवॉइड करें, गर्म पानी दें बच्चे को। आप लाइट सूप बना के दे सकते हैं, उसके थ्रोट के लिए बहुत ही स्मूथिंग होता है, बहुत ही हेल्पफुल होता है बच्चे को, क्योंकि कॉफ की वजह से उसके गले में बहुत पेन रहता है। तो जब आप ऐसे पानी देंगे तो उसको बहुत ही ज़्यादा रिलीफ होगा। नेक्स्ट है, जब बच्चा सो रहा हो आप मेक श्योर करें कि जब भी बच्चा सो रहा हो आप उसको एक पिलो पे सुलाएं, बहुत ज़्यादा हाई ना हो, लो पिलो हो जिस पे आप बच्चे को आराम से सुला सकें। इससे बच्चे को खांसी कम आएगी, कफ ज़्यादा अच्छा होगा। नेक्स्ट है, हम लोग क्या कर सकते हैं, स्टीम थेरेपी। आप बाथरूम में हॉट शावर चला करके बेबी को कुछ देर के लिए स्टीम एटमॉस्फेयर में रख सकते हैं। अगर वो नहीं करना चाहते हैं तो आपके पास अगर नेबुलाइजर है तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं उन चीज़ों की जो अवॉइड करना है। बिना डॉक्टर के एडवाइस के बिना आप बच्चे को कोई भी मेडिसिन ना दें। 1 साल से छोटा बच्चा है तो हनी बिल्कुल भी ना दें, और बहुत ठंडी चीज़ें या कोल्ड इन्वायरमेंट में बेबी को ले जाना आप अवॉइड करें। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करें और बेबी केयर टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।